year in Mount we have three components, that is salivary glands. They are three pairs, then fifth and tongue. In junior classes also you have read that we have four types of teeth. These are incisor. If you have copy or pen, you keep that one and note down something. Incisor, because you have read all these things in junior classes also, so I am not focusing, but you can, for your knowledge, you can write down that incisor for cutting, canine, just aage ke bagal ka jo daant hai, canine, wo for tearing the flesh, and in carnivores, the organisms who feed on flesh, these carnivores are well developed. And then premolar and molar. Premolar and molar, these two types of teeth are used for mainly chewing the food. And premolar also act as nut cracker. Agar kuch kada cheez todna hota hai, to tum na incisor se todte ho, na canine se todte ho, kisse todoge? Premolar se. So, premolar act as nut cracker. कोई कड़ा चीज को तोड़ना होगा तो हम लोग, जैसे वॉलनट है तो उसको हम लोग प्रीमोलर से तोड़ते हैं, उसका फंक्शन है. प्लस विद द हेल्प ऑफ मोलर इट इज हेल्प फॉर चीविंग एंड ग्राइंडिंग द फूड. तो दीज फोर टाइप्स ऑफ टीथ आर हेल्पफुल इन चीविंग मैस्टिकेशन, द मैस्टिकेटिंग द फूड. And it increases the surface area for digestive enzymes. बात समझ में आ रही है? जब तुम दांत से अच्छी तरह से चबा कर खाते हो तो वो तो एंजाइम है, उसके लिए वो सरफेस एरिया बढ़ा देता है और एंजाइम अच्छे से वर्क करता है. हमारे खाने का मोटो ही होता है फॉर एब्जॉर्प्शन, तो इसलिए बोला भी जाता है कि खाने के वक्त में अच्छे से चबा कर खाना चाहिए और ज्यादा बातचीत नहीं करना चाहिए. क्यों नहीं करना चाहिए वो हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ेंगे. तो दिस इज अबाउट टिप. एंड देन सेकंड पार्ट व्हिच इज प्रेजेंट इन आवर माउथ इज टंग. हियर यू कैन सी टंग. दिस टंग इज यूज्ड फॉर डिटेक्टिंग टेस्ट. टेस्ट का डिटेक्शन हम लोग किससे करते हैं? टंग से करते हैं. और यहाँ तो हम लोग देख सकते हैं कि ये जो इंटीरियर पार्ट ऑफ टंग है, इंटीरियर पार्ट, दिस वन, इंटीरियर पार्ट ऑफ टंग अभी दिखा रहे हैं. दिस वन, this part, this is used for detecting sweet food articles. जो तुम मीठा खाते हो वो यहां से detect होता है. Then lateral sides, जो तुम्हारा lateral side है tongue का, that is for, they have the taste buds for detecting sour and salty. And then लास्ट इंटीरियर जो पेरिंग से सटा हुआ है, दैट इज फॉर डिटेक्टिंग बिटर टेस्ट. तो इंटीरियर किसके लिए? स्वीट जोन. लैटरल साइड, दैट इज फॉर सॉल्टी एंड सावर, मतलब खट्टा और नमकीन. और जो एकदम लास्ट का कंठ के पास जो जगह है उससे ऊपर, दैट इज फॉर बिटर टेस्ट. So this is about tongue, used for detecting test as well as they are also used for swallowing the food. Food ko kya karne mein madad karta hai? Nigalne mein madad karta hai.
Then, the most important part, which is present in our buccal cavity inside our mouth, is three pairs of salivary gland. Salivary gland, हम लोग देखेंगे कि three pairs से, it is not given in NCERT, it is also given, it is only given that we have salivary gland, but those who want to have higher studies in biology, उन लोगों के लिए या सारे बच्चों की इंफॉर्मेशन के लिए आई एम टेलिंग दैट दिस थ्री टाइप्स ऑफ सेलेब्री ग्लैंड पैराटीट ये है देन सब मैंडिबुलर गाल के पास में एंड सब लिंगुअल यहाँ पर ये थ्री टाइप्स ऑफ सेलेब्री ग्लैंड है और हम लोग इसको पढ़ते हैं इन एनसीईआरटी बुक ऑल्सो इट इज गिवन दैट What are the functions of salivary gland? The first main function is it releases saliva which contain an enzyme salivary amylase. Ya pe tylin. P silent hai. P T Y L I N. Tylin. Or salivary amylase new name hai. And this सेलेब्री एमाइलेस याद रखेंगे हम लोग एक्ट ऑन कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च एंड कन्वर्ट इट इनटू माल्टोस अ टाइप ऑफ सुगर तो जो डाइजेशन है वो कहां से स्टार्ट हो गया इनसाइड बकल कैविटी और माउथ अगर कोई पूछता है कि डाइजेशन कहां से शुरू होता है तो स्टमक नहीं बोलेंगे क्या बोलेंगे माउथ बिकॉज Here we have salivary gland. These salivary gland act on starch, है ना जो तुम चावल खा रहे हो गेहूं खा रहे हो जो भी मकई जो भी चीज है ना अनाज तो वो थोड़ा सा partially कहां digest हो जाता है in mouth means they get converted into maltose, a type of sugar, and that is why. If you chew chapati for a long time, अगर तुम सूखा रोटी को भी लेकर मुंह में डालकर बहुत देर चबाते हो तो it becomes sweet. क्यों sweet हो जाता है? Because it gets converted into maltose. तो ये पहला function है. दूसरा function saliva का, it has lysozyme. इसमें क्या होता है? Lysozyme, which tries to deactivate microorganisms if present in our body, if present in our food. अगर food में किसी भी तरह का microorganism है, तो वो कोशिश करता है कि उसको destroy कर दे क्योंकि उसमें क्या है lysozyme. Then third, generally ये दो number के question में आता है, लेकिन एक point और बताते हैं कि it helps in swallowing the food. Food को क्या करने में भी help करता है, निगलने में भी तो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड माउथ माउथ में हम लोग क्या क्या पढ़े पहला टीथ फोर टाइप्स ऑफ टीथ आर देयर इंसीजर फॉर कटिंग कैनाइन फॉर टीयरिंग प्रीमोलर एंड मोलर फॉर च्यूइंग द फूड एंड बाय सीइंग कैनाइन अगर तुम अपने कैनाइन को देखते हो तो हम ह्यूमन बीइंग को किसमें कंसिडर करेंगे हर्बीवोर में बिकॉज हमारा केनाइन डॉग के जैसा या कोई भी कार्निवोरस एनिमल के जैसा बहुत ज्यादा शार्प नहीं है है ना इट इज जस्ट लाइक दोज ऑर्गेनिज्म हु आर हर्बीवोर्स लेकिन हम लोग क्या कर लेते हैं ब्रेन का को यूटिलाइज करके ब्रेन को अप्लाई करके उसको रोस्ट करके या उसको बॉइल करके खा लेते हैं अदरवाइज बाय सीइंग योर टीथ है ना अगर क्वेश्चन आता है तो अब हम बताएंगे कि बाय सीइंग आवर टीथ वी आर कंसिडर्ड एज हर्बीवोर हम लोग किसमें आते हैं हर्बीवोर में आते हैं देन सेकंड टंग फॉर डिटेक्टिंग टेस्ट टेस्ट डिटेक्शन एंटीरियर पार्ट स्वीट जोन लैटरल पार्ट सावर एंड सॉल्टी और जो एकदम एंटीरियर कंठ के पास जो है वो है बिटर टेस्ट इसीलिए दवा जनरली बच्चों को कैसे खिलाते हैं कंठ में वो गलत है क्योंकि वही तक बिटर जोन है और उसको और कड़वा लगेगा ठीक है ना और थर्ड जो मोस्ट इम्पोर्टेंट सेलेब्री ग्लैंड
उसका क्वेश्चन भी बार बार आता है, एनसीईआरटी में भी है बुक में, और सीबीएसई में आता है, व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ सेलेबरी ग्लैंड। तो हम लोग ये दो जरूर बोलेंगे, फर्स्ट कि इट रिलीजेस सेलेबरी एमाइलेस, सलाइवा या लार निकलता है, एंड विच कंटेन्स एन एंजाइम सेलेबरी एमाइलेस और टाइलिन, पुराना नाम क्या है टाइलिन, विच एक्ट ऑन कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च एंड कन्वर्ट देम इनटू सिंपलर फॉर्म जस्ट लाइक माल्टोज अ टाइप ऑफ सुगर, और इसीलिए थोड़ा वो मीठा हो जाता है। और दूसरा, इट कंटेन्स एन एंजाइम लाइसोजाइम विच ट्राइज टू डीएक्टिवेट बैक्टीरिया और एनी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन दैट, एज वेल एज इट ऑल्सो हेल्प्स इन सॉलोइंग द फूड, क्योंकि वो गीला कर देता है और उसको सॉलोइंग में मतलब निगलने में मदद हो जाता है। तो दिस इज अबाउट माउथ। देन माउथ लीड्स इनटू ऑसोफेगस, है ना। हम लोग माउथ के पहले भी थोड़ा सा ऐसे सोच लेंगे कि माउथ एक छोटा ट्यूबुलर पार्ट को लीड करता है, फेरिंग्स, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है इसीलिए यहाँ नहीं है, और वही ऑसोफेरिंग्स किसको लीड करता है, ऑसोफेगस। इट इज अ मस्कुलर, इट इज अ ट्यूबुलर लॉन्ग पार्ट विच कनेक्ट माउथ एंड स्टमक। किसको किसको कनेक्ट कर रहा है, माउथ को और स्टमक को कनेक्ट कर रहा है, लॉन्ग थिन मस्कुलर ट्यूब, है ना, फेरिंग्स से। फेरिंग्स मतलब एक कॉमन पार्ट है विच इज जस्ट डायरेक्टली अटैच टू योर नोज एज वेल एज माउथ, है ना, फेरिंग्स। तो ये ऑसोफेगस, और इसका हियर नो डाइजेशन टेक्स प्लेस, कोई डाइजेशन यहाँ पर नहीं होता है, ओनली फूड या फ्लूइड्स आर प्रोपेल्ड थ्रू द ऑसोफेगस इनटू द स्टमक। इट इज अ जंक्शन बिटवीन माउथ एंड स्टमक, लेकिन एक मेन काम यहाँ होता है, दैट इज नोन एज पेरिस्टाल्सिस। पेरिस्टाल्सिस इस डायग्राम में हम लोग देखेंगे कि हाउ फूड इज गोइंग। पेरिस्टाल्सिस क्या है पहले वो समझते हैं। पेरिस्टाल्सिस इज रिदमिक, रिदम से, है ना, रिदम मतलब एक के बाद एक, रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ वॉल ऑफ द ऑसोफेगस विच पुशेस द फूड इन डाउनवर्ड डायरेक्शन। सपोज दिस वन इज द ऑसोफेगस, ऑसोफेगस है यहाँ पे, ऑसोफेगस है इस जगह पे, और जहां पर भी फूड आ रहा है वहां पर क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन, सिकुड़ता है, और फिर उसके बाद एडजेसेंट वॉल एक्सपेंशन या रिलैक्सेशन, और फूड क्या हो जाता है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। तो यहां पर इन ऑसोफेगस वी विल रीड ओनली टू थिंग्स, दो चीज हम लोग अपने ध्यान में रखेंगे। नंबर वन, no digestion takes place here, or second that it is a tubular muscular part, so it helps in peristalsis. What is peristalsis? Peristalsis is rhythmic contraction and relaxation of wall of the oesophagus which pushes the food in downward direction. Food ko kisme bhejta hai, downward डायरेक्शन, यही काम। एक्चुअली नाउ लिसन टू मी, इन ऑसोफेगस आई एम डिस्कसिंग अबाउट पेरिस्टाल्सिस, बट एक्चुअली पेरिस्टाल्सिस अकर्स इन होल एलिमेंट्री कैनाल। मतलब ये ऑसोफेगस में भी होगा, ये स्टमक में भी होगा, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में भी होगा, और ये लार्ज इंटेस्टाइन में भी होगा। लेकिन हम लोग डिस्कस कहां करते हैं, जब डाइजेशन पढ़ाते हैं तो इसका डिस्कशन हम लोग सिर्फ कहां करते हैं, ऑसोफेगस। पेरिस्टाल्सिस याद रखेंगे, कंटिन्यूअस कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, तुम देख सकते हो, यू कैन सी इन द डायग्राम दैट द फूड वेयर द ऑसोफेगस वेयर द फूड इज प्रेजेंट, इट कंस्ट्रिक्टेड, वहां पर
कंस्ट्रिक्शन होता है, वहां दबता है वॉल और उसके बाद का पार्ट रिलैक्स करता है, बड़ा हो जाता है और फूड आसानी से नीचे आ जाता है। फिर वो जगह पर जहां आ गया वहां पर फिर कॉन्ट्रैक्शन और फिर उसके बाद वाला पोर्शन रिलैक्सेशन, और इस तरह से फूड लगातार आगे की ओर बढ़ते रहता है। देन हम लोगों का हो गया माउथ ऑइसोफेगस, देन वी विल प्रोसीड टू स्टमक। हम लोग अब आ जाते हैं किसमें, स्टमक में। स्टमक इज अ मस्कुलर बैग। वो कैसा बैग है? मस्कुलर बैग लाइक स्ट्रक्चर, पहले के जैसा स्ट्रक्चर है और ये कुछ देर के लिए क्या को भी स्टोर करता है, फूड को, है ना। और यहाँ पर वी विल सी दैट दिस स्टमक हैज सम स्पेशलाइज्ड सेल्स। Inner walls of stomach, listen to me carefully because we don't have here any, जैसे mouth में क्या था, salivary gland था, लेकिन यहाँ पर stomach में कोई gland नहीं। क्या है? Inner lining of the stomachs are specialized. In standard 9 also you have read that glandular epithelium, है ना, मतलब epithelium भी कभी कभी कैसा हो जाता है, glandular epithelium cell होता है जो ग्लैंड के जैसा काम करता है। तो यहाँ भी वही है, ये कुछ मतलब जो इनर लाइनिंग है जो बैक के जैसा इमेजिन करो, उसके अंदर का जो सेल है, सबसे अंदर का सेल, वो स्पेशलाइज्ड है ग्लैंड के जैसा है। और वो ग्लैंड क्या, उसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, ठीक है, क्योंकि स्टमक से रिलेटेड गैस्ट्रिक हो जाता है, किडनी से रिलेटेड रीनल हो जाता है, हार्ट से रिलेटेड कार्डियक हो जाता है। तो उसी तरह से स्टमक गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, एंड दीज गैस्ट्रिक ग्लैंड्स कंटेन्स थ्री कंपोनेंट्स। अगर कॉपी है तो उसे नोट डाउन भी करो। इट हैज थ्री मेन कंपोनेंट। पहला अ प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम पेप्सिनोजेन। अच्छा, प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम नहीं दिख रहा है, a protein digesting enzyme pepsinogen, it is inactive, ठीक है, लेकिन हम लोग चूंकि निकलता है इसलिए लिखेंगे। तो पहला हो गया pepsinogen, दूसरा HCl in dilute form, है ना, acid है HCl, and third mucus. It is a gelatinous thick liquid. हनी देख रहे हो ना, शहद, तो उसके जैसा, शहद के जैसा, मतलब thick liquid है mucus. अब हम लोग देखेंगे one by one pepsinogen का क्या काम। pepsinogen with HCl it forms pepsin. Now pepsin is active enzyme. Pepsin कैसा है? Active enzyme है। ये किस पर act कर सकता है? Protein. Pepsin protein, याद रखेंगे, ठीक है। तो protein digestion कहां से शुरू हो रहा है? From stomach. Second HCl, अब तुमको exam में भी पूछा जाता है, book में भी है और इम्पॉर्टेंट है, व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ HCl। जैसे हम लोग पढ़े अभी
व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ सेलिवरी एमाइलस और सलाइवा, उसी तरह से तुमसे पूछा जा सकता है व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ एचसीएल। तो पहला मेन फंक्शन, इट कंबाइंस विद पेप्सिनोजेन एंड फॉर्म्स पेप्सिन, नाउ इट इज रेडी फॉर प्रोटीन डाइजेशन। और दूसरा, पेप्सिन ऑल्सो हेल्प्स इन डिस्ट्रॉइंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म इफ